ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କ୍ରିଏଟିଭ୍ ଆଇଡ଼ିଆ ସ୍ୱାଗତ। ତେବେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟି ରହିଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ କିଛି ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ଅପଡ଼େଟ୍, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ନିହାତି ଆବଶ୍ୟକ ଏବଂ ଆପଣ କେବଳ ଗୋଟେ ସେକ୍ଟର୍ରେ ବାନ୍ଧି ରୁହନ୍ତୁନି। ବର୍ତ୍ତମାନ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ କ୍ରାଇସିସ୍ ଯେଉଁ ଚାଲିଛି, ସେ ସେସନ୍ରେ ଆପଣ ଯେକୌଣସି ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ, ଅବଶ୍ୟ ଆମେ ଏଇଟା ବି ଆଡ଼ମିଟ୍ କରିବା ଯେ ଗୋଟେ ପ୍ରଫେସନ୍, ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ୟାସନ୍ ହେବା ଦରକାର। ଷ୍ଟିଲ୍ ଆପଣଙ୍କର ସର୍ଭାଇଭ୍ ପାଇଁ ପ୍ରଫେସନ୍ ନିହାତି ଦରକାର ବର୍ତ୍ତମାନ, ଆଣ୍ଡ ଆପଣ ଯେକୌଣସି ସେକ୍ଟର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେଟେଲ୍ ହୋଇଯାଆନ୍ତୁ। ସେଥିପାଇଁ ଓଡ଼ିଶା ରିନ୍ୟୁଏବଲ୍ ଏଜେନ୍ସି ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଏଜେନ୍ସି ପକ୍ଷରୁ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ରହିଛି ଏବଂ ବହୁତ ସାରା ଏଜେନ୍ସି ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ରହିଛି। ମୁଁ ଆଜି ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବି। ତ ଆପଣ ପ୍ରଥମେ ଦେଖିଦେବାକୁ ଚାହିଁବି, ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ରହିଛି ଟେକ୍ନିସିଆନ୍ ଆଣ୍ଡ ଜୁନିୟର ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାଇଁ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଟେକ୍ନିସିଆନ୍ ପାଇଁ 32 ନମ୍ବର ଅଫ୍ ପୋଷ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଜୁନିୟର ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ 10 ନମ୍ବର ଅଫ୍ ପୋଷ୍ଟ। ତ ଏଥିପାଇଁ ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଡିଟେଲ୍ ଗାଇଡ଼ଲାଇନ୍ ଆଣ୍ଡ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଡିଜାବିଲିଟି। ଆପଣ ପିଡବ୍ଲ୍ୟୁଡ଼ି ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି 40% ପରମାନେଣ୍ଟ, ସେମାନଙ୍କୁ ହିଁ ଦିଆଯିବ ରିଜର୍ଭେସନ୍ 4%। ଆଣ୍ଡ ତାଙ୍କର କାଟାଗୋରୀ ଏଠି ମେନ୍ସନ୍ କରିଦିଆଗଲା, ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି। ଆଣ୍ଡ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଦ ଜୁନିୟର ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ, ଏଠି ମଧ୍ୟ 40% ଦିଆଯିବ ପିଡବ୍ଲ୍ୟୁଡ଼ି, ଏଠି ମଧ୍ୟ କାଟାଗୋରୀ ମେନ୍ସନ୍ କରିଦିଆଗଲା। ଓକେ, ତ ନେକ୍ସଟ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ପିରିୟଡ୍ ଅଫ୍ ଏନ୍ଗେଜମେଣ୍ଟ ରେମୁନେସନ୍। ତ ସ୍କେଲ୍ ଅପ୍ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର 5200 ଯେଉଁଟାକି ଲେବୁଲ୍ 5 ଆଣ୍ଡ ଗ୍ରୁପ୍ ସି ପୋଷ୍ଟ ମେନ୍ଲି। ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କର 6 ଇୟର୍ ପିରିୟଡ଼ ରହିବ ଆପଣଙ୍କର କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଚୁଆଲ୍, ଯାହା ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର 2013 କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଚୁଆଲ୍ ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ରୁଲ୍ ଅଣ୍ଡରେ ଆସୁଛି। ଏବଂ ଆପଣଙ୍କୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇୟର୍, ଯେହେତୁ ଏଇଟା ଇନିସିଆଲ୍ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଅଣ୍ଡରେ ଆସୁଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇୟର୍ 13,500, ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର୍ 14,200, ଥାର୍ଡ଼ ଇୟର୍ 14,900, ଫୋର୍ଥ ଇୟର୍ 15,600 ଏବଂ ଫିଫ୍ଥ ଇୟର୍ 16,400 ଏବଂ ସିକ୍ସଥ ଇୟର୍ 17,200। ଏଭଳି ଆପଣଙ୍କର ରହିବ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ରେମୁନେସନ୍ ଏହି ହିସାବରେ ରହିବ। ଏବଂ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ଟେକ୍ନିସିଆନ୍ କ'ଣ ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼ ନା, 10th ଆପଣଙ୍କର ଦରକାର, ଆପଣଙ୍କର ଅଫ୍ ନ୍ୟାସନାଲ୍ କାଉନ୍ସିଲ୍ ଭୋକେସନାଲ୍ ଟ୍ରେନିଂ ଥିବା ଦରକାର, ITI ନଥିଲେ ବି ଚଳିବ। ଏବଂ ଜୁନିୟର ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାଇଁ ଗ୍ରାଜୁଏଟ୍ ଆଟ୍ଲିଷ୍ଟ 50% ମାର୍କ ନେଇ ଏଗ୍ରିଗେଟ୍। ଆଣ୍ଡ ଆପଣ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ମାନେ ଅଛନ୍ତି PGDCA ଇକ୍ୱାଲେଣ୍ଟ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଥିବା ଦରକାର, କୌଣସି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ରିକଗ୍ନାଇଜେସନ୍ ଓଡ଼ିଶା ଠାରୁ। ଏବଂ ଡିଗ୍ରୀ ଇନ୍ କମର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଆକାଉଣ୍ଟାନ୍ସି ଶାଲ୍ ବି ଗିଭିନ୍ ପ୍ରିଫରେନ୍ସ, ଯଦି କମର୍ସ ବା ଆକାଉଣ୍ଟାନ୍ସି ଡିଗ୍ରୀ ଥିବ ତାହେଲେ ପ୍ରିଫରେନ୍ସ ଦିଆଯିବ। ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଆ ପାସ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଥିବା ଦରକାର, 10th ଲେବୁଲ୍ରେ ଆପଣ ଓଡ଼ିଆ ଥିଲେ ଚଳିବ, ମିଡ଼ିଲ୍ ସ୍କୁଲ୍ ସେ ମାଗୁଛି 7ମ 8ମ ଶ୍ରେଣୀର, 10th ଲେବୁଲ୍ରେ ବି ଆପଣଙ୍କର ଚଳିବ ଓଡ଼ିଆ ଥିଲେ କାଉଣ୍ଟେବୁଲ୍। ନେକ୍ସଟ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଏଜ୍ ଲିମିଟ୍ ରହିଛି 18ରୁ ବର୍ତ୍ତମାନ 38 ବର୍ଷ, ଯେହେତୁ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏଜ୍ ଲିମିଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଇନକ୍ରିଜ୍ କରିଛି। ଆଣ୍ଡ ସେହିଭଳି ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କର ରହିଛି କାଟାଗୋରୀ, କାଟାଗୋରୀ ୱାଇଜ୍ ଆପଣଙ୍କର ଏଜ୍ ରିଜର୍ଭେସନ୍ ବି ରହିଛି, ଏଇଟା ମେନ୍ସନ୍ କରାହେଇଛି ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି। ଆଣ୍ଡ ଯେଉଁମାନେ ଏକ୍ସର୍ଭିସ୍ ମ୍ୟାନ୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ନିଜେ ସେମାନଙ୍କୁ ରିଜର୍ଭେସନ୍ ଦିଆଯିବ, କିନ୍ତୁ ବାପା ମା' କହିଥିଲେ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରିଜର୍ଭେସନ୍ ସେମିତି ନାହିଁ। ଓକେ, ଆଣ୍ଡ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି କୌଣସି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସର୍ଭିସ୍ରେ NOC ଦେବେ, ଅର୍ଥାତ୍ ନୋ ଅବଜେକ୍ସନ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଦେବେ। ଆଣ୍ଡ ନେକ୍ସଟ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଓମେନ୍ ରିଜର୍ଭେସନ୍ 33% ରହିବ, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁଟା ରହିଛି, ଯଦି ମାନେ ସେଠି ଆଭେଲେବୁଲ୍ ନ ହୁଅନ୍ତି ଓମେନ୍ ତାହେଲେ 33%, ଯଦି ସଫିସିଏଣ୍ଟ ଓମେନ୍ ଅଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଆଉ ରିଜର୍ଭେସନ୍ ନାହିଁ। ଓକେ, ତ ନେକ୍ସଟ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଡିଟେଲ୍ ଆପଣ ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ, ମେଡ଼ିକାଲ୍ ଫିଟନେସ୍ ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼ ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କର ଅଦର୍ ଏଲିଜିବିଲିଟି କଣ୍ଡିସନ୍ କ'ଣ ରହିଛି, କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ଇଣ୍ଡିଆରେ ସିଟିଜେନ୍ ରହିଥିବା ଦରକାର, ଓଡ଼ିଆ କହିପାରୁଥିବା ଦରକାର, ଏବଂ ଗୋଟେରୁ ଅଧିକ ସ୍ତ୍ରୀ ଗୋଟେରୁ ଅଧିକ ସ୍ୱାମୀ ନଥିବା ଦରକାର, ଏସବୁ ରହିଛି। ସିଲେକ୍ସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ କେମିତି ରହିଛି ନା, CBT, ତ CBT କରାଯିବ ଆପଣଙ୍କର କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ବେସ୍ ଚଏସ୍ କରାଯିବ। ତ ଏଥିରେ ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ଚଏସ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରହିବ, ଯେଉଁଟାକି ଇଂଲିଶ, ଓଡ଼ିଆ, GK, ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ, ରିଜନିଂ, ଏସବୁ 40% ରହିବ। ଆଣ୍ଡ ସବଜେକ୍ଟ ନଲେଜ୍ 60% ରହିବ। ଏବଂ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଏଇଟା ଆପଣ ଟେକ୍ନିସିଆନ୍ ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ କହୁଛେ, ଆଣ୍ଡ ପୋଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଜୁନିୟର ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ବି ଆପଣଙ୍କର ସେଇଭଳି ରହିବ, ଯେଉଁଠିକି ଆପଣଙ୍କର 20% ରହିବ ଇଂଲିଶ, ଓଡ଼ିଆ ରହିବ 20%, GK ରହିବ 30%, ମ୍ୟାଥ୍ ରିଜନିଂ ରହିବ 30%, ଅର୍ଥାତ୍ ଟୋଟାଲ 100% ଏକ୍ଜାମ୍ ଆପଣଙ୍କର ଏଇଥିରୁ ହିଁ ଆସିବ। ଆଣ୍ଡ ମେରିଟ୍ ୱିଲ୍ ବି ଡନ୍ ବେସିସ୍ ଅଫ୍ ପରଫର୍ମାନ୍ସ ଅଫ୍ CBT, ଆଣ୍ଡ ସିଲେକ୍ଟ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ୱିଲ୍ ବି କଲ୍ଡ ଫର୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଭେରିଫିକେସନ୍, ସକ୍ସେସଫୁଲ୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ସ ଜଏନ୍ ହେବେ ତାଙ୍କୁ ଜବ୍ ଦିଆଯିବ। ଏବଂ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଯେଉଁ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଟେକ୍ନିସିଆନ୍ ପାଇଁ ଡିଟେଲ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ମେନ୍ସନ୍ କରିଦିଆଗଲା, ଆପଣଙ୍କର କ୍ୱାଲିଫାଇଙ୍ଗ ନେଚର୍, ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଜୁନିୟର ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାଇଁ ଦେନ୍ ଆପଣ 500 ଟଙ୍କାର ଫି ଲାଗିବ ରିଜର୍ଭ ଆଣ୍ଡ SBC କାଟାଗୋରୀ, SC ST PWD 200 ଟଙ୍କାର ଫି ଲାଗିବ। ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଡେଟ୍ ବି ଅଛି। ଆଣ୍ଡ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ଆପଣ ଦେଇପାରିବେ ଭୁବନେଶ୍ୱର, କଟକ, ବ୍ରହ୍ମପୁର, ରାଉରକେଲା, ବାଲେଶ୍ୱର, ସମ୍ବଲପୁର, ଜୟପୁର, ଏସବୁ ଦେଇପାରିବେ। ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କର ଜେନେରାଲ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ଆପଣ ବି ରହିଛି, ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି
हाँ तो नेक्स्ट आम देखा आदि आपंकर डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट डिटेल्स आपत आप्लाय करेंगे ना वेबसाइट आपने अच्छी आपने देखा तो ये वेबसाइट जी आप्लाय करेंगे मुझे पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप चेस्टा करी आपको प्रोवाइड करने समस्त टेलीग्राम ग्रुप जॉइन करूँ कहीं से ही इंपोर्टेंट जहाँ लेटर रहे पीडीएफ रहे आम से ही प्रोवाइड करदे एंड नेक्स्ट आप देख पार्टी डिटेल्स देते के भी फोटो देते कौन देते एंड आप मेल आई डी फोन नंबर देखिए आप्लाय करेंगे सब वर्किंग डेज आप्लाय किसी क्वेरी अच्छी आप कंटाक्ट करेंगे मेल आई डी फोन नंबर अच्छी आपंकर एगारटू पाँचटा पर्यटन एंड आपंकर आप्लिकेशन डेट रही देखते 9/4 स्टार्ट होती 29/4 रही पखापाखि आपंकर डेट अफ सीबीटी 3rd or 4th विक अफ मे 2022 बहुत शीघ्र कर दिजिव निश्चित भाव आप्लाय करूँ। नेक्स्ट रही है सिलेबस सिलेबस भी आटाच अच्छी मुझे सिलेबस को आपंकर भिडियो लेंथी करा चाहिए सिलेबस आपको प्रोवाइड करदेवि मुझे टेलीग्राम ग्रुप आपर। तो नेक्स्ट आप देखो यहाँ रही इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड एपक्ष रिक्रुटमेंट रही तो यहाँ आपंकर ओनली जो मैंने सेल्फ रिलायंस मैंने अच्छा से अप्लाय करेंगे एंड आप जूनियर टेक्नीशियन रही इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रीशियन फिटर एंड 30 इयर्स आपंकर रही एज लिमिट एंड टेक्निकल पोस्ट एंड जूनियर टेक्नीशियन यहाँ भी टेक्निकल पोस्ट रही तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप आईटीआई मिली मेकानिक इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रीशियन फिटर यह सब सेक्शन सेक्शन में जो अप्लाई करना चाहते अप्लाई करेंगे एंड मेथड ऑफ सिलेक्शन रही आपंकर जो मैंने शॉर्टलिस्ट करा जिवो एंड बेसिस ऑफ द मेरिट मार्क अनुसार ओके कौन सी एग्जाम ना आपड़ अप्लाई करेंगे कमी आपंकर वेबसाइट रही ECIL.co.in मेन पेज आप्लाय करेंगे एंड आपंकर 1/4/11 जाके अप्लाई डेट अच्छी अर्थात आज जाके अप्लाई डेट अच्छी आज ही लास्ट आप्लाय करनी ओके। तो नेक्स्ट रिक्रुटमेंट आम देखने नेक्स्ट रही जिला स्वास्थ्य समिति गंजाम पक्ष रिक्रुटमेंट जोटा कि 4/4/2022 पब्लीश होती आप देख पार्टी मेडिकल ऑफिसर 6 मेडिकल ऑफिसर आपंकर आउ गोटे पोस्ट है बेसिकली मेडिकल डिपार्टमेंट हिं पोस्ट रही एंड सब आप टेक्निकल मैंने आपंकर जो मैंने पर्टिकुलर आप प्रोफेशन अच्छा से मैंने ही एलिजिबल तो जब आप इंटरेस्टेड अच्छा देन आप निश्चित भाव में अप्लाई करेंगे एंड आप गंजाम .ac.nic.in पोस्ट अवेलेबल अच्छे एंड आप स्पीड पोस्ट करें रेजिस्ट्री पोस्ट करेंगे बिफोर ड्यू डेट जहाँकि आड्रेस मेनसन अच्छी एंड एटा रही फर्म ये फर्म हिं अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट रिक्रुटमेंट देखने यहाँ रही 5/4/2022 SSD भद्रक आप देख पार्टी इनिशियल टीचर जो मैंने अच्छा रिक्रुटमेंट रिगार्डिंग रही देख पार्टी एज लिमिट जेहतु 38 को इनक्रीज कराला तेणु डेडलाइन भी एक्शन कराई आपड़ 25 April सुधा आपर आप्लिकेसन आउ थे पठे पारे अफिस अफ द कलेक्टर भद्रक आपंकर आडभटाइजमेंट जहाँ 29/12/21 पब्लीश होता TGT आर्ट्स एंड सांस्कृत गोटे गोटे पोस्ट थी बर्तमान आप थे आप्लाय करेंगे। नेक्स्ट रिक्रुटमेंट देखने नेक्स्ट रिक्रुटमेंट रही गजपति पारखमुंडी जोटा कि 4/4/2022 पब्लीश होती एडवर्टाइजमेंट और पुनर्बार आपको रीअप्लाई सुजोग मिली 3/5/2022 पर्यंत आप अप्लाई करेंगे रीअप्लाई डेट आपको रही एक्सटेंड कराई एंड आपंकर जो एडवर्टाइजमेंट थी बीए बीएड पोस्ट थी 2 एंड बीएससी बीएड थी आपंकर 2 बीएससी बीएड सीबीजेड थी 3 हिंदी थी 5 संस्कृत थी 4 पीईटी थी 8 बर्तमान आप चाहिए रीअप्लाई करेंगे। नेक्स्ट रही कलेक्ट्रेट कोरापुट 5/4/2022 चिठी रही आपंकर से अपर एज लिमिट 38 इनक्रीज हो कारण पुनर्बार आप्लाय आरंभ हो जो मैंने आप्लाय कर चाहते से डेट रही आपंकर केमती लिखी यहाँ पढ़ी भी होनी स्टिल आपंकर 2 मे तो हो नके मे बी जदि 2 मे भी हुए ठीक अच्छे आप 20 मे धरतुनि 2 मे धरिक चलांतु 2 मे भितर ही आप्लाय करेंगे एंड आपंकर जो रही आप्लिकेसन फर्म रही कोरापुट .ac.in एडवर्टाइजमेंट सहित मिली जोटा कि प्रिवियसली आपंकर रिलीज होता से नहीं आप्लाय करेंगे। नेक्स्ट रिक्रुटमेंट देखने नेक्स्ट रही नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया यहाँ रही जनरल मैनेजर रही 15 पोस्ट रही एंड जोटा कि आप डेट ऑफ लास्ट एडवर्टाइजमेंट 16/2/2022 एंड जोटा कि आप डिटेल्स आप देखते हैं एडवर्टाइजमेंटर तो ये आपंकर एलिजिबिलिटी कंडीशन रही क्यों क्यों पोस्ट पे ग्रुप ए कोटा ग्रुप बी एंड एसेंशियल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड कौन डिटेल्स मेंशन अच्छी आपड़ा से हिसाब से अप्लाय करेंगे तो बर्तमान अप्लाई कंटिन्यू अच्छी आप चाहते नेक्स्ट अप्लाय कर डिटेल मुझे देखेदेवी एट रही एजुकेशनल डिटेल्स आपड़ा देखिए एजुकेशन डिटेल्स देन अप्लाय डेट आप सब 1/4 पर्यटन थी आपन डेट रही आप 1/4/2022
22 एंड लास्ट डेट ऑफ सबमिशन रही 2/5/22 एंड निश्चित भाव में आपन प्रमोशन बेसिस तो नुहे फर डेपुटेशन बेसिस भी आप फ्रेश अप्लाई करेंगे फ्रेश आप 18/4 वर्तमान टाइम अच्छे अप्लाई करें आप अप्लाई करेंगे एंड लास्ट डेट ऑफ रिसीव्ड प्रिंटेड ऑनलाइन एप्लीकेशन 25/23/2022 तो निश्चित भाव आप चाहते वर्तमान अप्लाई करने को आप वेबसाइट रही आपने अप्लाई करेंगे नेक्स्ट डॉक्यूमेंट देखने नेक्स्ट रही आईसीआर आप वर्क इंटरव्यू आपर कम्युनिटी मोबिलाइजर 7 पोस्ट रही जदि आप चाहते इंटरेस्टेड देन आप विजिट करेंगे भुवनेश्वर रही आप मैं आड्रेस ओके तो विजिट करेंगे इंटरव्यू तो आपर रिक्वायर्ड कौन आप देखो एसेंशियल क्वालिफिकेशन ओनली मेट्रिकुलेशन ओके ओनली मेट्रिकुलेशन एंड आप रेमुनेशन 800-8000 रुपीज फिक्स विथ नो अदर अलाउंसेस एंड डेट ऑफ इंटरव्यू रही आप 20 April 2022 एंड आपड़ जी इंटरेस्टेड अच्छा देन आप विजिट करेंगे नेक्स्ट रही ओडिशा आदर्श विद्यालय आप देख पार्टी यहाँ पोस्ट रही आप कोरापुट तो ये वार्डेन पोस्ट रही छात्रनिवास वार्डेन एंड सहायक रोसे वार्डेन बीएड रिक्वायर्ड जो मैंने लेडीज रिक्वायर्ड जो मैंने चाहते अप्लाई करने अप्लाई करेंगे कोरापुट NHAI.in आप फर्म अच्छी 25 सुधा आप फर्म को संपूर्ण बरणी सह आवेदन करेंगे पोस्टल मध्यम नेक्स्ट रही सैनिक स्कूल संबलपुर पक्ष रिक्रुटमेंट रही जोटा कि अपर डिविजन क्लर्क रही लोअर डिविजन क्लर्क रही एंड मैटर्न पोस्ट रही ड्राइवर पोस्ट रही तो ये भी आप चाहिए अप्लाई करेंगे 5 April पर्यंत आप डेट अच्छी तो निश्चित भाव में आप अप्लाई करूँ एंड सैनिक स्कूल संबलपुर.in ने आप फर्म अवेलेबल अच्छी नेक्स्ट रिक्रुटमेंट रही वर्क इंटरव्यू जहाँ आम देखुले आपंकर फिल्ड आसीस्टाट रही आम मोबिलइजर देखुले फिल्ड आसीस्टाट रही इंटरव्यू 20 दिन तो 20 April रही जोटा मेट्रिकुलेशन कम्युनिटी मोबिलइजर आम देखुले बर्तमान फिल्ड आसीस्टाट भी रही गोटे ग्राजुएसन थी आप एलिजिबल तो निश्चित भाव में ये भी आप इंटरव्यू जापरेंगे नेक्स्ट रही ओडिशा रिन्यूएबल एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी जोटा आम देखुले वर्तमान जो पोस्ट डिटेल्स देखुले से रिगार्डिंग रही तार सर्ट नोटिस एंड WATO रही आप चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर WATO रही एडवर्टाइजमेंट फॉर द पोस्ट ऑफ कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजर तो ये भी आप चाहिए अप्लाई करेंगे पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री रिक्वायर्ड आप पोस्ट ग्रेजुएट अच्छे मैंने 25/4/22 सुधा आवेदन करेंगे तो ये रही है आज रिक्रुटमेंट भिडियो जहाँकि आम आपको बहुत सारा रिक्रुटमेंट विषय अपडेट कलु आशा करें भिडियो माध्यम आपको कंप्लीट इनफर्मेशन दे पार हेल्पफुल रहेंगे धन्यवाद।